सर, रामवाटिका में एक महिला का मर्डर का मामला है, क्या है पूरा मामला? देखिए, थाना दादरी पड़ता है, उसके अंतर्गत राम वाटिका है कॉलोनी। तो वहाँ पे सूचना मिली कि एक महिला की डेड बॉडी पड़ी है। सूचना पाते ही तत्काल दादरी थाने की पुलिस मौके पर पहुंची और हमने फॉरेंसिक टीम को भी बुलाया। मौके पे एक महिला की डेड बॉडी पड़ी थी, काफ़ी खून बह गया था और प्राइमा फेसी एक मर्डर का मामला लग रहा है, क्योंकि एक बुलेट का खोखा भी मौके से मिला है। बाकी फॉरेंसिक टीम आ गई है और मौके से साक्ष्य संकलन की कार्रवाई हो रही है। बॉडी को हम पोस्टमार्टम के लिए भिजवा रहे हैं और इसमें आवश्यक विधिक कार्रवाई की जाएगी। सर, विवाद किस बात को लेकर था, पता चल पाया है? देखिए, अभी कुछ कह नहीं सकते, आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं, तो बाकी एक बार तहरीर मिल जाए तो जैसे मुकदमा दर्ज होगा हम आपको अपडेट करेंगे। सर, बताया जाता है महिला कोई केस जीती थी और कोई एक लड़के के टच में चली आ रही थी, जिसको लेकर भी आपस में इनकी कहासुनी होती थी। देखिए, इस तरह की बातें भी सुनने में आई हैं, लेकिन इसकी किसी की भी पुष्टि हुई नहीं है, इसलिए कुछ कहना अभी ठीक नहीं होगा।